श्रोते हो नमस्कार आजच्या मन की बात वर आधारित वृत्त विशेष या कार्यक्रमामध्ये आपलं स्वागत <tinyan> देशातल्या क्रीडापटूंनी मिळवलेलं यश क्रीडापटूंचं जाणून घेतलेलं मनोगत पॉडकास्टच्या माध्यमातून भारताविषयी विश्वभरामध्ये होणारी चर्चा तसंच देशासाठी सर्वोच्च बलिदान देणाऱ्या हुतात्म्यांसाठी कार्य करणाऱ्यांची दखल सौर ऊर्जा अशा विविध विषयांवर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी आज देशवासियांबरोबर आकाशवाणीच्या माध्यमातून संवाद साधला हो, देशाच्या अनेक भागांमध्ये अतिवृष्टीचं संकट आलं आहे आपत्ती निवारण दल सुरक्षा दल दिवस रात्र मदत कार्य करत आहेत अशा संकटामध्येही जम्मू आणि काश्मीरमधून आलेल्या उत्साहवर्धक वृत्तांची नोंद आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मिळवणाऱ्या दोघा क्रीडापटूंशीही संवाद साधला बाढ़ और बारिश की तबाही के बीच जम्मू कश्मीर ने दो बहुत खास उपलब्धियां भी हासिल की है इन पर ज्यादा लोगों का ध्यान नहीं गया लेकिन जब आप उन उपलब्धियों के बारे में जानेंगे तो आपको बहुत खुशी होगी जम्मू कश्मीर के पुलवामा के एक स्टेडियम में रिकॉर्ड संख्या में लोग इकट्ठा हुए यहाँ पुलवामा का पहला डे नाइट क्रिकेट मैच खेला गया पहले ये होना असंभव था लेकिन अब मेरा देश बदल रहा है ये मैच रॉयल प्रीमियर लीग का हिस्सा है जिसमें जम्मू कश्मीर की अलग अलग टीमें खेल रही इतने सारे लोग खासकर युवा पुलवामा में रात के समय हजारों की तादाद में क्रिकेट का आनंद लेते हुए ये नजारा वाकई देखने लायक था साथियों दूसरा आयोजन जिसने ध्यान खींचा वो है देश में हुआ पहला खेलो इंडिया वॉटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल और वो भी श्रीनगर की डल झील पर हुआ सचमुच ऐसा उत्सव आयोजित करने के लिए ये कितनी खास जगह है इसका उद्देश्य है जम्मू कश्मीर में वाटर स्पोर्ट्स को और लोकप्रिय बनाना इसमें पूरे भारत से 800 से अधिक एथलीट्स ने हिस्सा लिया महिला एथलीट्स भी पीछे नहीं रही उनकी भागीदारी भी लगभग पुरुषों के बराबर थी मैं उन सभी खिलाड़ियों को बधाई देना चाहता हूं जिन्होंने इसमें भाग लिया विशेष बधाई मध्य प्रदेश को जिसने सबसे ज्यादा मेडल जीते उसके बाद हरियाणा और उड़ीसा का स्थान रहा जम्मू कश्मीर की सरकार और वहां की जनता की आत्मीयता और मेहमान नवाजी की मैं भूरी भूरी प्रशंसा करता हूं श्रोते हो स्पर्धा परीक्षां मध्ये मुलांचा बुद्धिमत्तेचा कस लागतो अशा परीक्षेमधून प्रतिभावंत मुलांची निवड करता येते परंतु काही कारणाने अगदी थोडक्या गुणांमुळे स्पर्धा परीक्षेचा टप्पा पार करू शकले नहीं अशा उमेदवार सरकार ने एक मंच तैयार के विषय प्रधानमंत्री दिल्ली महती साथियों यूपीएससी की परीक्षा की एक सच्चाई और भी है हजारों ऐसे उम्मीदवार भी होते हैं जो बेहद काबिल होते हैं उनकी मेहनत भी किसी से कम नहीं होती पर मामूली अंतर से वो अंतिम सूची तक नहीं पहुंच पाते इन उम्मीदवारों को दूसरी परीक्षाओं के लिए नए सिरे से तैयारी करनी पड़ती है इसमें उनका समय और पैसा दोनों खर्च होता था इसलिए अब ऐसे होनहार विद्यार्थियों के लिए भी एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया गया है और इसका नाम है प्रतिभा सेतु प्रतिभा सेतु में उन उम्मीदवारों का डेटा रखा गया है जिन्होंने यूपीएससी की अलग अलग परीक्षाओं के सभी चरण पास किए लेकिन अंतिम मेरिट लिस्ट में उनका नाम नहीं आ पाया इस पोर्टल पर दस हजार से ज्यादा ऐसे होनहार युवाओं का डेटा बैंक मौजूद है कोई सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा था कोई इंजीनियरिंग सर्विस में जाना चाहता था कोई मेडिकल सर्विसेज के हर पड़ाव को पार कर चुका था लेकिन फाइनल में उसका सिलेक्शन नहीं हुआ ऐसे सभी उम्मीदवारों की जानकारी अब प्रतिभा सेतु पोर्टल पर उपलब्ध कराई जा रही है इस पोर्टल से प्राइवेट कंपनियों इन होनार स्टूडेंट्स की जानकारी लेकर उन्हें अपने यहां नियुक्ति दे सकती है साथियों इस प्रयास के नतीजे भी आने लगे हैं सैकड़ों उम्मीदवारों को इस पोर्टल की मदद से तुरंत नौकरी मिली है और वो युवा जो मामूली अंतर से रुक गए थे अब नए आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ रहे। हो आजचं युग हे तंत्रज्ञानाचं आणि डिजिटलचं आहे काही क्षणांमध्ये संपूर्ण दुनियेमध्ये आपल्या बातम्या पोचतात विविध क्षेत्रात भारत मिळवत असलेलं यश काही कोणापासून लपून राहू शकत नाही आजच्या युगामध्ये लोकप्रिय होत असलेल्या पॉडकास्ट या माध्यमाद्वारे लोकांना भारताविषयी जाणून घेण्यामध्ये किती रस असतो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी अपना अनुभव आज सामायिक केला तो अपन जाणून घेऊया भारत में छिपी संभावनाओं पर दुनिया भर की नजर है इसी से जुड़ा एक सुखद अनुभव मैं आपसे साझा करना चाहता हूँ आपको पता है कि आजकल पॉडकास्ट का बहुत फैशन है विभिन्न विषयों से जुड़े पॉडकास्ट को भांति भांति के लोग देखते और सुनते हैं बीते दिनों मैं भी कुछ पॉडकास्ट में शामिल हुआ था ऐसा ही एक पॉडकास्ट दुनिया के बहुत फेमस पॉडकास्टर लैक्स फीडमैन के साथ हुआ था उस पोडकास्ट में बहुत सारी बातें हुई और दुनिया भर के लोगों ने उसे सुना भी और जब तो पॉडकास्ट पर बात हो रही तो बातों बातों में ऐसे ही मैंने एक विषय उठाया था जर्मनी के एक खिलाड़ी ने उस पॉडकास्ट को सुना और उसका ध्यान मैंने उसमें जो बात बताई थी उस पर केंद्रित हो गया उन्होंने उस टॉपिक से इतना कनेक्ट किया कि पहले उन्होंने उस टॉपिक पर रिसर्च की और फिर जर्मनी में भारतीय दूतावास से संपर्क किया और उन्होंने चिट्ठी लिखकर बताया कि वो उस विषय को लेकर भारत से जुड़ना चाहते हैं आप सोच रहे होंगे कि मोदी जी ने पोडकास्ट में ऐसा कैसा विषय कह दिया जो जर्मनी के खिलाड़ी को प्रेरित कर गया ये कौन सा विषय था मैं आपको याद कराता हूँ मैंने पॉडकास्ट में बातों बातों में मध्य प्रदेश के शहडोल के फुटबॉल के क्रेज से जुड़ा एक गांव का वर्णन किया था दरअसल दो साल पहले मैं शहडोल गया था वहां के फुटबॉल प्लेयर से मिला था पोडकास्ट के दौरान एक सवाल के उत्तर में मैंने शहडोल के फुटबॉल खिलाड़ियों का भी जिक्र किया था यही बात जर्मनी के फुटबॉल खिलाड़ी और कोच बायर्स डिटमारायफर ने भी सुनी शहडोल के युवा फुटबॉल खिलाड़ियों की लाइफ जर्नी ने उन्हें बहुत प्रभावित और प्रेरित किया सही में किसी ने कल्पना भी नहीं की थी कि वहाँ के प्रतिभाशाली फुटबॉल खिलाड़ी दूसरे देशों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करेंगे अब जर्मनी के इस कोच ने शहडोल के कुछ खिलाड़ियों को जर्मनी की एक एकेडमी में ट्रेनिंग देने की पेशकश की है इसके बाद मध्य प्रदेश की सरकार ने भी उनसे संपर्क किया है जल्द ही शहडोल के हमारे कुछ युवा साथी ट्रेनिंग कोर्स के लिए जर्मनी जाएंगे मुझे यह देखकर भी बहुत आनंद आता है कि भारत में फुटबॉल की लोकप्रियता निरंतर बढ़ रही है मैं फुटबॉल प्रेमियों से आग्रह करता हूं कि जब समय मिले वे शहडोल जरूर जाएं और वहां हो रहे स्पोर्टिंग रिवोल्यूशन को करीब से देखें श्रोते हो सीमेवर लढणारा सैनिक देशासाठी सर्वोच्च बलिदान देण्यासाठी सज्ज असतो तर अशा हुतात्मा झालेल्या सैनिकांची माहिती जमा करणारे जितेंद्र सिंह राठोड यांनी केलेल्या कामाची दखल आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी घेतली त्यांच्या या आगळ्या वेगळ्या देशभक्तीची माहिती आज श्रोत्यांना या कार्यक्रमामुळे समजली देशामध्ये सौर ऊर्जा वापराचं महत्व आता लोकांना जाणवू लागलं आहे बिहार मध्या रतनपुरा गाँव सौर दीदी देवकी ये कार्या विषय आज प्रधानमंत्री अनोखी माइती दिली सोलर पावर से किसानों की जिंदगी भी बदल रही है वही खेत वही मेहनत वही किसान लेकिन अब मेहनत का फल कहीं ज्यादा है ये बदलाव आ रहा है सोलर पंप से और सोलर राइस मिल से आज देश के कई राज्यों में सैकड़ों सोलर राइस मिल लग चुकी है इन सोलर राइस मिलों ने किसानों की आय के साथ ही उनके चेहरे की रौनक भी बढ़ा दी है साथियों बिहार की देवकी जी ने सोलर पंप से गांव की किस्मत बदल दी है मुजफ्फरपुर के रतनपुरा गांव के रहने वाली देवकी जी को लोग अब प्यार से सोलर दीदी कहते हैं देवकी जी उनका जीवन आसान नहीं था कम उम्र में शादी हो गई छोटा सा खेत चार बच्चों की जिम्मेदारी और भविष्य की कोई साफ तस्वीर नहीं लेकिन उनका हौसला कभी टूटा नहीं वो एक सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी और वहीं उन्हें सोलर पंप के बारे में जानकारी मिली उन्होंने सोलर पंप के लिए प्रयास शुरू किए और उसमें सफल भी रही सोलर दीदी के सोलर पंप ने इसके बाद जैसे गांव की तस्वीर ही बदल दी जहां पहले कुछ एकड़ में जमीन की सिंचाई हो पाती थी अब सोलर दीदी के सोलर पंप से चालीस एकड़ से ज्यादा क्षेत्र में पानी पहुंच रहा है सोलर दीदी के इस अभियान में गांव के दूसरे किसान भी जुड़ गए हैं उनकी फसलें हरी भरी होने लगी है आमदनी बढ़ने लगी साथियों पहले देवकी जी की जिंदगी चार दीवारी के भीतर सिमटी हुई थी लेकिन आज वो पूरे आत्मविश्वास से अपना काम कर रही है सोलर दीदी बनकर पैसे कमा रही है और सबसे दिलचस्प बात की वो क्षेत्र के किसानों से यूपीआई के जरिए पेमेंट लेती है अब पूरे गांव में उन्हें बहुत सम्मान से देखा जाता है उनकी मेहनत और दूरदर्शिता ने दिखा दिया है कि सौर ऊर्जा सिर्फ बिजली का साधन नहीं है बल्कि ये गांव-गांव में नई रोशनी लाने वाली एक नई शक्ति भी है श्रोते हो इतिहासातील काही अत्यंत प्रभावशाली घटनांची सर्वांनाच माहिती नसते आणि इतिहासाची पाने चाळल्यानंतर तत्कालीन परिस्थितीची नेमकी कल्पनाही सगळ्यांना येऊ शकत नाही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी आज एक ऑडिओ क्लिप ऐकवली यातून हैदराबाद मुक्तीसंग्रामाच्या संदर्भात तत्कालीन राजवटीच्या विरोधात केलेल्या ऑपरेशन पोलोची माहिती श्रोत्यांना मिळाली बरोबर भारतीय संस्कृति ऐसी उदो उदो होत मधे कसा होता है त्यांनी सांगितले। इटली के एक छोटे से शहर कैम्प रोतौंदो में ऐसा ही देखने को मिला है यहाँ महर्षि वाल्मीकि जी की प्रतिमा का अनावरण किया गया इस कार्यक्रम में वहाँ के स्थानीय मेयर सहित क्षेत्र के अनेक अहम व्यक्ति भी शामिल हुए कैंप रोतौंदो में रहने वाले भारतीय मूल के लोग महर्षि वाल्मीकि जी की प्रतिमा लगने से बहुत खुश है महर्षि वाल्मीकि के संदेश हम सभी को बहुत प्रेरित करते हैं। कनाडा के मिसी सागा में प्रभु श्री राम की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा का भी अनावरण किया गया है इस आयोजन को लेकर लोगों में बहुत उत्साह था सोशल मीडिया पर प्रभु श्री राम की भव्य प्रतिमा के वीडियोस खूब शेयर किए गए रामायण और भारतीय संस्कृति के प्रति ये प्रेम अब दुनिया के हर कोने में पहुंच रहा है रूस में एक मशहूर स्थान है ब्लादीप बहुत से लोग इसको ऐसी जगह के रूप में जानते हैं जहां सर्दियों में तापमान माइनस बीस से माइनस तीस डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है इस महीने ब्लादीप में एक अनूठी प्रदर्शनी लगी इसमें रूसी बच्चों द्वारा रामायण की अलग अलग थीम पर बनाई गई पेंटिंग्स को भी किया गया। यहाँ पर एक कंपटीशन का भी आयोजन हुआ। दुनिया के अलग अलग हिस्सों में भारतीय संस्कृति के प्रति बढ़ती जागरूकता देखकर वाकई बहुत प्रसन्नता होती है श्रोते हो सणस धली मधे सर्व देशवासिया स्वदेशी वस्तु वापर करावा वोकल फॉर लोकल ऐसी माध्यम आत्मनिर्भर भारत बनवण्याचा मार्ग सुकर करतानाच स्वच्छतेच पालन करून सणांचा आनंद द्विगुणित करण्याचं आवाहनही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी आज केलं श्रुते हो आपण वृत्तविशेष हा कार्यक्रम न्यूज ऑन ए आय आर या ॲपवरही लाईव्ह ऐकू शकता यासोबतच आमच्या मुंबई एअर न्यूज या युट्यूब वाहिनीवर या कार्यक्रमाचं ध्वनीमुद्रण आपल्याला कधीही ऐकता येईल याबरोबरच आजचा वृत्तविशेष हा कार्यक्रम संपला हा कार्यक्रम आकाशवाणी मुंबईच्या प्रादेशिक वृत्त विभागानं सादर केला संपादक आणि सादरकर्त्या भावना गोखले निर्मिती सहाय्य गुरुनाथ तेरवणकर लेखन आणि समन्वय सुवर्णा बेडेकर निवेदन विजया सहजराव